तो गाइस हम यहाँ पे आ गए हैं स्लैब की शटरिंग का इंस्पेक्शन करने के लिए। आप देख सकते हैं कि शटरिंग यहाँ पे लग के पूरा रेडी हो चुकी है और जो हमारी स्टील की टीम है, स्टील बाइंडिंग की टीम यहाँ पे आ चुकी है और कॉलम में रिंग्स डालने का काम कर रही है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे हम जो बीम्स वाला एरिया है उसको क्लीन करने का तैयार कर रहे हैं, क्योंकि अब यहाँ पे बीम्स का स्टील माइंड किया जाएगा। और साथ साथ हमें ये भी चेक करना है कि लेवल और जो अलाइनमेंट है बीम्स का वो ठीक है या नहीं। आप देख सकते हैं अलाइनमेंट बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे हम इनको परमिशन दे रहे हैं कि ये यहाँ पे स्टील बाइंडिंग स्टार्ट करें।